कि जब चोट उसको लगे ना दर्द आपको हो, जब आंखों में से आंसू उसके आए और दिल भारी आपका हो जाए। आंखों ही आंखों में इशारे हो गए, उन्होंने भी आपको देखकर मुस्कुरा दिया, प्यार हो गया। आज कुछ बात हुई, कल मुलाकात हो गई और प्यार हो गया। नहीं यार, वक्त लगता है प्यार होने में। ये 2-4 मुलाकातों में बात नहीं बनती, समय लगता है किसी को समझने में। और प्यार करना ही अपने आप में बहुत बड़ी बात है। और अगर एक तरफा हो ना तो फियर फैक्टर, खतरों के खिलाड़ी।